जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल ज़ेब कार बम्पर एंड लाइट्स मॉडिफिकेशन। ये आज हमारे पास वैगनआर की बैकलाइट आई है, इसको हमने रिपेयर करना है। इसका जो रेड वाला पीस था ये टूटा हुआ था, तो ये हमने ऑलरेडी इसको बैंड करके रखा हुआ है। तो इसकी कटिंग भी हमने जो है फाइनल करके रखी हुई है। तो हमने इसको जॉइन करना है इसके साथ। ये देख सकते हैं आपने, मैंने फाइनल लुक में इसको रेडी कर लिया, तैयार हो गई है ये लाइट। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।